बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक और चंद दोस्तों ने कहा था कि कैल्शियम वगैरह के बारे में बता देना। कैल्शियम की कमी की वजह से जो है अंडे जो है सही नहीं आ रहा है या कच्चा डाल देता है चकोर। तो इस बारे में मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई थी कि वो मैंने एक पत्थर दिखाया था मैदों के लिए कि इसके मैदे साफ़ कर लेता है। तो जब ब्रीडिंग हो जाता है तो तकरीबन 2-3 महीने में इनके पीठ के पर मर वगैरह ख़त्म हो जाता है और एक दूसरे के पर खाना शुरू कर लेता है। तो उसके लिए एक छोटा सा टिप है मेरे पास जो मैं ख़ुद घर में इस्तेमाल कर लेता हूँ और आप लोगों दोस्तों को ये बता देता हूँ, शेयर कर लेता हूँ कि अगर आप ये इस्तेमाल करें तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो ये कैल्शियम है। कैल्शियम ये जो है समंदरी कैल्शियम इसको कहते हैं। ये एक मछली है जिसका नाम स्क्विड है। तो उसके पीठ से ये निकलता है, ओरिजिनल उसके पीठ से ये कैल्शियम निकलता है। तो ये बाज़ार में बआसानी आपको तकरीबन 80 रुपये पाव मिलता है। 80 रुपये पाव में बहुत होता है। और जो आप घर में अंडे खाते हो तो उस अंडों के छिलकों को आपने जमा करना है, जिस तरह के ये अंडे के छिलके हैं। तो ये मैंने काफ़ी हद जमा कर लेता हूँ इस तरह का थैले में। ये वो चकोर के अंडे हैं जो ब्रीडिंग से पैदा हो जाता है। ये भी मैं इकट्ठा करके रख देता हूँ यहाँ पे चकोर के। तो अगर आप देख लें इसमें भी चकोर के अंडे हैं। तो ये मैं चकोर के और जो खाने वाले अंडे सुबह के नाश्ते में इस्तेमाल होता है तो उनके छिलकों को जमा कर लेता हूँ और उसे कूट देता हूँ इस तरह। ओवन में आप कूट दे तो अच्छा है, लेकिन आप ग्राइंड भी कर सकते हो। आपने इसको बिल्कुल छोटे हिस्सों में तकसीम करना है। इससे इनके कैल्शियम पूरा हो जाता है और ब्रीड अच्छा देता है। अंडों के लिए अच्छा होता है, पर खाना छोड़ देता है चकोर। और जितने भी आपके जो परिंदे हैं, बर्ड्स हैं, जैसे मुर्गे हो गया, मुर्गियाँ हो गया, अंडे देते हैं। चकोर हो गया, बटेर हो गया, तितर हो गया, तो उनके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। आपने इसको बिल्कुल बारीक पीसना है। ख्याल करना है कि ये छिलके इतने बारीक हो कि पता नहीं चले कि ये छिलके हैं, वरना वो फिर अपने अंडों को खाना शुरू कर लेता है। ये आपने एहतियात करना है कि इनके छिलकों को अच्छी तरह कूटना है। जब आपने इसको कूट लिया तो खाने के चमचे 4 आपने तकरीबन पाव भर में डालना है। पाव भर दाने में, फीड में माश की दाल जो देते हो उनको दे दो। और ये दोस्तों याद रखना है कि आपने फीड 3 महीने तक ही चकोरों को देना है, चकोर के बच्चों को, उससे ज़्यादा मत दिया करें। क्योंकि अगर आपने ज़्यादा दी तो वो अच्छा नहीं होता है। इनमें जो है जैसे इंसानों में अटैक आ जाता है, इसी तरह अचानक मर जाता है। इनमें जो है बहुत मसले पैदा होता है फीड की वजह से। 3 महीने से 5 महीने, उसके बाद आपने दाल की माश, गंदम, बंग ये देना है। और ग्रीन फूड लाजमी इसके साथ आपने देना है, लाजमी। शाम का टाइम और सुबह के टाइम जो है प्याज, सब्ज़ प्याज आप छोटा करके इनको दोगे। अगर ये खाए भी ना तो खाना शुरू कर देता है, 2-3 हफ्ते में ये आदत इनको पड़ जाता है। मटर के दाने आपने छोटा करके इनको देना है, 4 पीस में, 5 पीस में। चकोरों को काऊ देना है इनको। और इस टाइम सीज़न अंगूर का
चला गया है अंगूर, सब्ज़ अंगूर, सुर्ख अंगूर, काला अंगूर ये इस्तेमाल नहीं कर, सब्ज़ अंगूर भी आप इनको दे सकते हो चकोरों को। तो ये भी आप देख लेना, इस तरह का मैंने पीसा है इसको। ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है, इस तरह का आपने बनाना है इसको। ये अभी इसको जो है एक प्लेट में आपने निकालना है। निकाल के आपने अलग रखना है। अब इसकी बारी है, जो कैल्शियम मैंने आपको बताया था। दोस्तों इसी तरह आपने इसको बिल्कुल बारीक करना है। इसको जो है छोटे छोटे टुकड़ों में करना है, ऐसा नहीं कि आप लोग पाउडर बना दें। पाउडर आपने बिल्कुल इसको नहीं बनाना है, बिल्कुल बारीक टुकड़ों में ये चेंज हो जाएगा। इसी तरह अंडों छिलकों को भी इसी तरह आपने पीस कर बारीक करना है। ये अब इस हालत में आया है। तो दोस्तों इसको जो है इसमें आपने मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आपने तकरीबन 2 चम्मच 3 चम्मच आपने इनके दानों में ये डालना है। इंशाल्लाह ये जो पर खाना है, जो इनके अंडे कच्चे आते हैं, मजबूत नहीं आता, तो कैल्शियम का मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह। ये मैंने ख़ुद ट्राई किया हुआ है। ये भी मैं चकोरों को, बटेर को, तितर और मुर्गी के बच्चों को, मुर्गी को ये इसके लिए डालता हूँ। आपका अगर कोई भी सवाल हो इस बारे में, कैल्शियम के बारे में, तो आप मुझे बता सकते हैं। मैं आपके लिए वीडियो भी बना सकता हूँ और मैसेज भी कर देता हूँ। अक्सर दोस्त मुझे कहता है कि व्हाट्सएप नंबर ये वो, तो दोस्तों कुछ दिन सब्र कर लें तो मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी दूंगा, जिससे आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल का बटन नए वीडियो के लिए ज़रूर दबाइएगा। अल्लाह हाफिज़।